सर्दियों में जब भी सर्दी खांसी या ठंड लगे तो दादी नानी के समय का ये काढ़ा आप ज़रूर घर में बनाएं, क्योंकि ये गले को आराम देता है, साथ ही हमारी शरीर की सारी जकड़न को भी ठीक कर देता है। तो इसके लिए मैंने 1 कप पानी में तुलसी 3-4, अदरक आधा इंच का टुकड़ा कूट के अच्छे से डाल दिया, लेमन ग्रास 1 डाल दिया, लौंग 2-3, 1/4 चम्मच अजवाइन और काली मिर्च का पाउडर डाल दिया। आप चाहें तो हल्दी भी डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ हल्दी नहीं डाली। बस इसे लो फ्लेम पे आप इसे पकने दें। 1 कप का जब पक के वो आधा कप हो जाए, इतना ही आपने पकाना है। और जब ये अच्छे से पक जाए तो इसे छान कर आप चाहें तो इसको ऐसे भी ले सकते हैं, या मिठास के रूप में आप थोड़ा सा शहद ले भी डाल के ले सकते हैं। इस काढ़े से आपको बहुत आराम मिलेगा और राहत मिलेगी।